की पत्नी चंपा तो उसके हाथ के रिंग में फेविक्विक लगा रही होती है और लंबू रो रहा होता है। तभी लंबू देखता है कि उधर से तो उसकी सेटिंग चमेली आ रही होती है और लंबू जल्दी से अपने हाथ से रिंग निकालने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन वो तो नहीं निकल रही होती है और तो और उसे बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा होता है। तभी लंबू भी कम हरामी नहीं होता है, जो तो कैसे भी करके आखिरकार रिंग को निकाल ही लेता है और उसे चप्पल से छिपा देता है और अपनी गर्लफ्रेंड चमेली से मिलने लगता है, जिससे दोनों बहुत खुश होते हैं और जाने लगते हैं। तभी लंबू देखता है कि रिंग के ऊपर तो ट्रक मिट्टी गिरा देता है, जिससे तो लंबू पागल हो जाता है और मिट्टी हटाने लग जाता है। तभी लंबू देखता है कि चंपा तो कुंफू कराटे वाले कपड़े पहनकर उसकी तरफ ही आ रही होती है। तभी लंबू को भी गड्ढे से रिंग निकालकर चंपा को दिखा देता है, लेकिन रिंग तो दसूरी उंगली में पहनी होती है, जो तो चंपा देख लेती है और हरामजादे लंबू की बैंड बजा देती है।